यो गाइस, मेरा नाम है धीराज। आज व्लॉग नहीं कर रहे हैं, आज हम हैं अली की थार में और आज हम ऑफ रोडिंग करने वाले हैं। पहली बार इसको ऑफ रोडिंग हम लेके जा रहे हैं। अली पहले लेके गया इसको? नहीं लेके, तब से नहीं ली। जब से ली है 2 महीने से इसकी टैंकी में तेल तब से ही है। पर आज मैंने बोला इसको पूरी इसकी कैपेबिलिटीज हैं, जो काबिलियत है उस पर ट्राई करेंगे। तो अभी हम वही जा रहे हैं, तो देखते हैं जब पहुंचेंगे तो वीडियो शुरू करते हैं। अभी सीन ये है कि बेसिकली थार उधर है, अगर दिखा सकता है अली थार इधर, और रास्ता जो है वो उस साइड है। तो बेसिकली ये है कि हमें नहीं पता हम कहाँ जाएंगे स्पेसिफिकली। अली को खुद नहीं पता उसकी गाड़ी का क्या होने वाला है, बट वो उधर से आएगी, उसको ले आते हैं। अभी तो ये ख्याल कुछ भी नहीं है, बड़ा इजी है इसको लाना, बट आगे जाके बड़ा मजा आएगा इसके साथ। ट्रैक नहीं मिला है सच, क्योंकि अभी तो एस्प्रेसो भी इधर तक ही पहुंची हुई है। उस पर एक्चुअली गोप्रो लगा हुआ है, वो इसके शॉट्स ले रही है। बट जब एक बार पहुंचेंगे, क्योंकि अभी ये
टू हाई पे है, तो अभी ऑफ रोड इसका पूरा 4x4 अभी यूज ही नहीं हुआ। अभी हम वो ट्रैक पे नहीं पहुंचे जहाँ पे इसकी जरूरत पड़े, बट एक बार जब वो हो जाएगा तो फिर हम आराम से इसकी बनाएंगे। अब होगा सही टेस्ट। बेसिकली इधर से लाने नीचे वाले रास्ते से, तो अब देखते हैं क्या होगा। आप देख सकते हो दलदल है पूरा, पूरा सुनसान एरिया है ये। बहुत सुंदर है, सुनसान भी है। और ये डायरेक्शन दे रहा है और ये आराम से इधर से चढ़ानी है। कैसा लग रहा है? दिल में दर्द तो नहीं हो रहा? दिल वीडियो बनाई ना? हाँ हाँ। देखते हैं ना, बनाएंगे रास्ता। थार ओवरऑल अभी तक अच्छी कर रही है, ऑब्वियसली थार है। इधर से निकाल के सीधे चलेंगे ना? क्या लगता है? पत्थर ये वाला वो कह रहे हैं इधर से नहीं हटा, सीधे जाएगी इधर से। कौन सा लगा? हाय आपको मैं कहता हूँ ना, देखो उधर से हम सीधा जा नहीं सकते हैं, उधर पत्थर है, तो मैं कहता हूँ इसको थोड़ा इधर से रिवर्स करके इधर से नीचे ले आओ। इधर नहीं है ना, एक सेकंड आप हट गया। हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है, हट हो गया। इधर से इधर ले बस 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 बस।
भाई इस साइड आके जान कितनी निकली पहले वो बताओ। बहुत ज्यादा नहीं, चलो ठीक ही हुआ। ठीक हो गया, एंड में जितना भी था। अभी हम दूसरी लोकेशन पे जा रहे हैं क्योंकि इस लोकेशन के आगे कोई प्रॉपर ट्रैक नहीं था। ये एक्चुअली जो है ये एक डेड एंड था। तो आगे जो है हम जहाँ पे हमने एस्प्रेसो वाली वीडियो शूट की थी उधर से ही आगे लेके जाएंगे। होपफुली तब तक अंधेरा ना हो जाए क्योंकि अभी टाइम क्या हुआ है 4:14 है अभी, तो उधर तक अंधेरा ना हो जाए, पर नहीं होना चाहिए, अभी टाइम है। और फिर उधर से आगे लेके थोड़ी और कर लेंगे क्योंकि ये इसका फर्स्ट टाइम
जैसे कि अभी इसमें पहली बार पेट्रोल भरवाने, एक और पेट्रोल थार थी जिसमें डीजल डाल दिया गया, तो उस बात पे क्या कहना है? डीजल डाल दिया था यार पेट्रोल नहीं थार में रजौरी जाते हुए, क्या उस चीज पे ध्यान देंगे। अगर सपोज इधर वो हो जाए, हो गया तो काम हो गया गाड़ी का। फिर बस क्या वो नीचे से उसके ड्रेनेज खोलनी उसकी सक्शन करनी पड़ेगी। प्रेशर बना के। वो वीडियो देखनी है, लिंक दे देंगे हम लिंक दे देंगे। किसका चैनल है वो आप बताओ? है बड़े खास आदमी का। डॉक्टर हनान, उनके साथ जो थी उनकी जो गाड़ी थी सेम थार है, ब्लैक कलर की, पेट्रोल मैनुअल है। उनकी जो थार थी रजौरी जाते हुए उसमें क्या डल गया था? डीजल और गाड़ी थी पेट्रोल में डल गया। उस फिर चक्कर में 20 लीटर पेट्रोल वेस्ट हुआ और 5 लीटर डीजल वेस्ट हुआ। हम पानी के बीचों बीच है, बट इधर से थार का जाना बहुत टफ है। ये बहुत फ्लो है इस पानी का और साफ भी है।